21 बच्चों की मौत पर मध्य प्रदेश से चेन्नई तक पड़ताल के लिए अपने सहयोगियों को भेजा। 44 पन्नों की ये रिपोर्ट विस्तार न्यूज के पास भी है और कल भी विस्तार से आपको बताया था। अब इस रिपोर्ट से कुछ नई गड़बड़ियां भी पता चली। पहले एक बार आपको नई और पुरानी गड़बड़ियां बता देता हूं, फिर आगे की बात करूंगा। जरा देखिए, जो आपको कल भी बताया था वहीं से शुरुआत करता हूं कि तमिलनाडु सरकार की जांच रिपोर्ट यही है कि कंपनी ने दवा बनाने के किसी भी नियम का पालन नहीं किया और जांच में 39 गंभीर तो 325 बड़ी गड़बड़ियां पाई गई। जो कंपनी दवा बनाने में 364 गलतियां करेंगी, उसकी दवा जब बाजार में आएगी तो कितना नुकसान हो सकता है, आप सबने देख ही लिया है। इतना ही नहीं, कंपनी ने दवा बनाने में डीईजी और ईजी जैसे केमिकल का उपयोग किया है जो प्रतिबंधित है। ये केमिकल जब शरीर के अंदर जाता है तो किडनी, लीवर और नर्वस सिस्टम पर सीधा अटैक करते हैं और बच्चों के मामले में ये जानलेवा होता है। और कंपनी ने जो केमिकल इस्तेमाल किया है वो भी बहुत ही घटिया क्वालिटी का है। मतलब इतना घटिया था कि उससे नेल पेंट और प्लास्टिक बनाई जाती थी। इतना ही नहीं, कंपनी में जो भी कर्मचारी काम कर रहे हैं वो ना ही योग्य थे और ना ही प्रशिक्षित। और शायद यही वजह है कि डीजी जैसा जहरीला केमिकल 48% से ज्यादा मिलाया गया था, जो कि मानक से 480 गुना ज्यादा था। कोल्ड ड्रिप सिरप बनाने वाली कंपनी ने इस केमिकल को चोरी छिपे खरीदा था। जांच में पता चला है कि सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मास्यूटिकल ने 2 बार में 50-50 किलो ये केमिकल जो होता है बिना चालान के खरीद लिया था। अब जब कोई कंपनी दवा बनाने में 364 गलतियां करेगी तो उसके बाद विस्तार न्यूज तो शांति से नहीं बैठ सकता है ना। 21 बच्चों की मौत से विस्तार न्यूज चुप्पी तो नहीं साध सकता है ना। और इसी जांच रिपोर्ट के बाद विस्तार न्यूज ने तय किया कि हम चेन्नई तक जाएंगे। ये कंपनी कैसे जहर का कारोबार कर रही है, इसकी पड़ताल की जाएगी। विस्तार न्यूज के सहयोगी नितेश गर्ग और दुर्गेश साहू को तुरंत रायपुर से चेन्नई के लिए रवाना किया गया। सोमवार को रात 9:40 की फ्लाइट पकड़कर हमारे दोनों सहयोगी चेन्नई के लिए रवाना हुए। चेन्नई पहुंचते ही सबसे पहला टास्क था इस फर्जी कंपनी के ठिकानों का पता करना, क्योंकि बड़ा सवाल यही था कि इस कंपनी का असली ठिकाना कहां है। क्योंकि जिस तरह से इस कंपनी के फर्जीवाड़े पकड़े जा रहे हैं, कहीं ऐसा तो नहीं कंपनी केवल कागजों में ही चल रही हो। इसलिए सबसे पहले हमने कंपनी के ठिकानों की पड़ताल शुरू की। हमारे सहयोगी नितेश गर्ग ने सबसे पहले इस कंपनी के अलग अलग ठिकानों की जानकारी निकाली तो पता चला कि तमिलनाडु में यह कंपनी 5 अलग अलग पतों पर रजिस्टर्ड है। मतलब इस कंपनी का काम 5 अलग अलग पतों पर चलता है। नितेश गर्ग 5 ठिकानों पर पहुंचे, लेकिन 5 में से 4 ठिकाने फर्जी निकले। ये कहां पता चलेगा आपको? सिर्फ विस्तार न्यूज। यानी कंपनी ने जो पते रजिस्टर कराए हैं वहां कुछ था ही नहीं। पहले इन 4 फर्जी ठिकानों से नितेश गर्ग की ग्राउंड रिपोर्ट देखिए, फिर आपको एक एक तस्वीर दिखाऊंगा इस फर्जी कंपनी की। देखिए, हम तैयार हो गए हैं जाने के लिए श्रीसन फार्मास्यूटिकल के तमाम जगहों पर। गाड़ी हमारी आ चुकी है। हमें कुछ 5 पते मिले हैं। एक तो प्लांट है जिसको बंद कर दिया गया, दुर्गेश से दिखाइएगा। इन 5 जगहों पर इस कंपनी के जो है हमें पते पता चले हैं कि यहाँ पर अलग अलग गतिविधियाँ की जाती है। मैं और मेरे साथी दुर्गेश साहब बढ़ेंगे। अन्ना, आर यू रेडी? हाँ, रेडी सर। फार्मास्यूटिकल कंपनी की जो है तमाम ब्रांचेस के हमें 5 पते दिखे थे। हम पहले पते में आए हैं जो कि पंजीकृत कार्यालय, मुख्य कार्यालय के तौर पर गूगल में दिखाई देता है। ये आप देखिए, श्रीसन फार्मास्यूटिकल। और जब आप देखेंगे तो ये 14 नागार्जुना नगर, 2nd स्ट्रीट, रंगराजपुरम। और रंगराजपुरम का ये जो एरिया है कोंडम्बक्कम शाखा, यहाँ पर होना बताया गया 2nd स्ट्रीट में। और हमने ये पूरा एरिया छान मारा पर हमें कहीं भी ये कार्यालय नहीं मिला। मैं और मेरे साथी दुर्गेश जो ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी है, इसका एक और पता ढूंढते हुए पहुंचे जो कि लिखा हुआ था B1 शांति सदन अपार्टमेंट 194/5 रंगराजपुरम मेन रोड, कोडम्बकम, चेन्नई। ये देखिए ऐसा एड्रेस डाला गया है। श्रीसन फार्मास्यूटिकल
और श्रीसन फार्मास्यूटिकल का ये एड्रेस जो डाला गया है इसमें बाकायदा फोटोज हैं और यहाँ पर जो है ये दिखाई दे रही है, ये अंडर कंस्ट्रक्टेड बिल्डिंग दिखाई दे रही है। यानी कुल मिलाकर समझ में आता है कि श्रीसन का ये जो एड्रेस है ये भी फर्जी है। B1 शांति सदन अपार्टमेंट नंबर 194/5 रंगराजपुरम मेन रोड। श्रीसन फार्मास्यूटिकल का चौथा एड्रेस हम ढूंढते ढूंढते यहाँ पर पहुंचे हैं। ये कौन सी है? अम्बतूर रोड है। ये दुर्गेश जिसे दिखा रहे हैं ये अम्बतूर रोड है। 11/1 अम्बतूर रोड, चेन्नई, तमिलनाडु 600037 ये एड्रेस इसमें दिया गया है। इसे अन्य व्यावसायिक पते के रूप में यहाँ पर मेंशन किया गया है, लेकिन जब हम यहाँ पहुँचे तो यहाँ कुछ ऐसा नहीं दिखाई दिया। अन्ना मिले हैं, अन्ना से बात करेंगे। अन्ना, यू नो 11/1 अम्बतूर रोड दिस कंपनी श्रीसन? नहीं भैया, इंगे नहीं। सहयोगियों को 4 में से 3 ठिकाने ही मिले, क्योंकि तीसरे ठिकाने का पता ही फर्जी था। 4 फर्जी ठिकानों के बाद आखिरकार नितेश गर्ग को ठिकाना मिला जहां जहर का ये पूरा कारोबार हो रहा था, जहां सिरप बनाया जा रहा था, जहां दवाएं बनाई जा रही थी। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि जिस जगह पर ये कंपनी चल रही थी वो बस एक छोटा सा घर है। 2000 वर्ग फुट की इस जगह में पूरी की पूरी कंपनी चलाई जा रही थी, वो भी मानकों को ताक पर रखकर। कंपनी के आसपास इतनी गंदगी है कि वो किसी कूड़ा घर से कम नहीं लग रही। जिस वक्त हमारे सहयोगी नितेश गर्ग फैक्ट्री में पहुंचे उसी वक्त तमिलनाडु की जांच टीम फैक्ट्री में नोटिस चस्पा कर रही थी, लेकिन इस कंपनी के बाहर ताला लटका हुआ था। जहां मौत का ये कप सिरप बन रहा था, उस कंपनी के बाहर से हमारे सहयोगी नितेश गर्ग और दुर्गेश साहू की ये रिपोर्ट है। सुंगुवरचत्रम, जिला कांचीपुरम, राज्य तमिलनाडु। यहीं की बनी जहरीली कफ सिरप से 18 बच्चों की जान चली गई थी। देखकर ऐसा आपको लग रहा होगा कि ये फैक्ट्री है क्या कोई? बिल्कुल सही लग रहा है आपको। ये फैक्ट्री नहीं है, ये मौत की जगह है, मौत बेचने वाली दुकान है। एक छोटा सा बोर्ड इसके सामने लगा है और यहीं से धड़ल्ले से, इसी जगह पर धड़ल्ले से करोड़ों की कफ सिरप बनाकर बेची जा रही थी पूरे देश में। बाहर से ही आप नजारा देखिए, गंदगी पसरी हुई है। बताइए कोई प्रतिष्ठित फैक्ट्री होती तो ऐसा आलम होता क्या? झाड़ियां ही झाड़ियां आपको नजर आ रही हैं। ऐसा लग रहा है कि मानो इंटेंशनली इस जगह को ऐसा ही बनाया गया था ताकि किसी की नजर न पड़े, धड़ल्ले से यहाँ का प्रोडक्ट बने और बाहर के राज्यों में जाए। ताला लगाकर मालिक यहाँ से फरार हो गया है। पुलिस ढूंढ रही है, पुलिस बार बार पहुंच रही है। देखिए पीछे तमिलनाडु पुलिस आपको दिखाई दे रही होगी, ये बार बार आ रही है, इंस्पेक्शन कर रही है, लेकिन मालिक का कोई पता नहीं चल रहा है। रिपोर्ट देखकर आप थोड़ा सा चौंके जरूर होंगे, लेकिन चौंकिए मत, चौंकिए मत। इस बहुत छोटे से मकान में कई दवाइयां बन रही थी। गंदगी का ढेर देखकर आपको लग रहा होगा कि यहाँ आम इंसान का रहना मुश्किल है, यहाँ हमारे बच्चों की दवा बन रही थी। तो रुकिए, आपको अंदर भी लेकर चलता हूँ। फैक्ट्री के मेन गेट में भले ही ताला लटका हुआ था, लेकिन नितेश गर्ग पीछे के दरवाजे से अंदर गए। फैक्ट्री के अंदर क्या हाल था वो भी देख लीजिए। दूसरी जगह से एक दरवाजा है जहां पर अंदर आया जा सकता है। यहाँ भी आप देख सकते हैं कि बिल्कुल जो है कोई ध्यान ही नहीं दिया गया। ऐसा लग रहा है कि ये कोई फैक्ट्री नहीं है, मजाक है, और शायद इसीलिए इस मजाक वाली जगह से 18 बच्चों की, नौनिहालों की जान ले ली गई। श्रीसन फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरर, ये कंपनी का नाम लिखा हुआ है। और ये देखिए यहाँ पर सो कॉज नोटिस जो है यहाँ की ड्रग कंट्रोलर अथॉरिटी ने जारी किया, वो दिखाऊंगा। लेकिन अंदर की तस्वीरें इस दरवाजे के अंदर से देखिए, जो बड़ी मुश्किल और मेहनत मशक्कत के बाद ये जो है
खिड़की मिली है जहां से आप देख सकते हैं कि किस तरीके से जहरीले केमिकल्स का उपयोग यहां पर किया जाता था। ये देखिए जनरेटर यहीं पर ऐसा कबाड़ की तरह डला हुआ है, ये पता नहीं जनरेटर है या एयर सिस्टम है। इसकी पाइप यहाँ से काट दी गई है, ये पाइप कटी हुई इधर से दुर्गेश दिखा दीजिए, यानी कि हो सकता है यहाँ पर कुछ सबूत मिटाने की कोशिश की गई होगी। ये जो है ये प्लांट नुमा संरचना दिखाई दे रही है, देखिए कितनी लापरवाही से ऐसे ही धूप में डला है। क्या इसमें वाटर सप्लाई होती थी या क्या इससे केमिकल सप्लाई होते थे, ये सब कुछ जांच का विषय है, क्योंकि यहाँ पर ये जितनी भी मशीनरी दिखाई दे रही है ऐसा लग रहा है कि इससे कोई ना कोई रसायन या कोई चीज़ें फिल्टर की जाती थी। अब देखना होगा कि इस फिल्ट्रेशन सिस्टम से क्या अंदर का जहरीला पानी आता था, क्या होता था, लेकिन उसे साफ तौर पर यहाँ डंप कर दिया जाता था। इस रेत जैसी एक संरचना बनाई गई थी और ये पूरा का पूरा जो है फिर सीधा नाली में छोड़ दिया जाता था। साफ पता चल रहा है दुर्गेश और नितेश की इस रिपोर्ट से कि कंपनी के मालिकों को किसी की कोई परवाह नहीं थी, उन्हें तो बस पैसा कमाने से मतलब था। और इतने बड़े घटनाक्रम के बाद शायद फैक्ट्री के मालिकों को ये पता चल चुका था कि अब उनका ये खेल ज़्यादा दिन तक नहीं चलने वाला। शायद इसलिए फैक्ट्री के अंदर कई दवाएं जलाकर सबूत मिटाने की भी कोशिश की गई। सबूतों को मिटाने के ये सबूत हमारे सहयोगी नितेश गर्ग ने ढूंढे, ये भी देखिए। यहाँ जो इस फैक्ट्री के बगल में देख सकते हैं आप कि बहुत सारी टैबलेट्स को, बहुत सारी चीज़ों को जलाया गया है। 1 तारीख तक जब बच्चे तड़प तड़प कर मर रहे थे, ये देखिए, दिखाइए दुर्गेश, जब बच्चे मर रहे थे, तड़प रहे थे, तब ये श्रीसन, ये देखिए फार्मास्यूटिकल कंपनी की कंपनी है, ये दिखा दीजिए, ये श्रीसन लिखा हुआ दुर्गेश, दिख रहा है, दिख रहा है, ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल की दवाइयों को जलाया गया यहाँ पर। सबसे हैरान कर देने वाली चीज़, ये कफ सिरप के ये कहीं ना कहीं खोल नज़र आ रहे हैं, या रॉ मटेरियल टैबलेट्स के जो कफ टैबलेट्स भी होती हैं, हो सकता है उनका जो है सब कुछ यहाँ पर जलाया गया है। कहते हैं कि कितना भी चालाक अपराधी क्यों ना हो, सबूत उसके पीछे छूट जाते हैं। ये श्रीसन, ये सब कुछ श्रीसन फार्मास्यूटिकल का है। ये सारी चीज़ें साफ तौर पर चीख चीख कर चिल्ला रही हैं। ये देखिए, एक स्पष्ट दिखा देता हूँ, और ये देखिए एक और कंपाउंड हमें मिला है, इसमें भी बहुत सारी चीज़ें जली हुई नज़र आ रही हैं, बहुत सारी चीज़ें। दुर्गेश इधर आइए, यहाँ पर तमाम टैबलेट्स को जलाया जाता था, जबकि टैबलेट्स के निस्तारण के लिए जो है बहुत बड़ी विधि होती है, पूरा प्रॉपर उसका ट्रीटमेंट होता है और फिर जाकर उन्हें कहीं जलाया जाता है। इधर देखिए, ये देखिए, ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल, ये ढक्कन, ये ढक्कन नहीं है, ये ढक्कन नहीं है, ये उन तमाम चीज़ों का खुला हुआ ढक्कन है जो इस कंपनी के लोगों ने छिपाया था। कल तक ये ढक्कन बंद था, आज ये ढक्कन खुल गया है। फैक्ट्री के एक कर्मचारी से भी हमने बात की है, वो क्या कह रहा है जरा ये भी सुनिए। क्या कब से काम कर रहे हैं? मैं तो इधर मान के चलो 25 दिन हो गया। 25 दिन से। ये कब तक फैक्ट्री खुली हुई थी? ये मालूम नहीं है कितना दिन का है हम लोग। मतलब आपके सामने ही आपने देखा है कब खुली? ये तो 1 हफ्ता पहले भी चालू था। 1 हफ्ता पहले चालू था? बच्चे मर रहे मध्य प्रदेश में और ये चालू थी? हाँ, 1 हफ्ता पहले। हाँ। कितना आदमी यहाँ? मीडिया आया ना, वो लोग भी फोटो वोटो करते थे, हम लोग देखते थे, यही बात है। और इनको कोई फर्क नहीं पड़ता था, मीडिया आती थी और ये प्लांट चलाते थे। मीडिया एक दिन आया, उसके बाद हम लोग चले गए। हम लोग तो डेली आता है, डेली जाता है, हम लोग का तो कुछ। ये धड़ल्ले से प्लांट चला रहे थे, हम लोग को उतना। दादा लगभग कितने लोग यहाँ काम करते थे? कभी 3 आदमी, 4 आदमी, 5 आदमी देखते मिलते था। पीछे आपको देखने को मिलता, आगे से भी कभी देखे थे? नहीं, आगे से हम लोग नहीं जाते। 3, 4, 5 आदमी रहता था। आप लोगों को कब पता चला कि बच्चे खत्म हो गए यहाँ की दवाई पीने के बाद? नहीं, हम लोग को पता नहीं चला, हमको तामिल मालूम नहीं ना। नितेश और दुर्गेश आपको हर वो सबूत दिखाना चाह रहे थे जो इस फैक्ट्री ने छुपाने की कोशिश की, और फैक्ट्री की क्या हालत थी ये भी दिखा रहे थे। मेरे सहयोगी दुर्गेश और नितेश अभी भी चेन्नई में हैं, और चेन्नई मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम पहुंचने वाली है या पहुंच गई है। कहां पर हैं ये? श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी के आसपास ही हैं ये।
लोकेशन और कांचीपुरम में है। तमिलनाडु से लाइव है नितेश, कल रायपुर एयरपोर्ट से लाइव थे। नितेश, मध्य प्रदेश की टीम जांच के लिए पहुंचने वाली है और चेन्नई में क्या हलचल है इस कंपनी को लेकर? मध्य प्रदेश के लिहाज से बहुत बड़ी गुनहगार कंपनी है ये। नितेश, देखिए, संघु वरचत्रम में हम हैं ज्ञानेंद्र जी, और हमें इंतजार है कि एसआईटी की टीम आए। जिन प्रशासनिक लापरवाहियों का ताना बाना आप बता रहे थे, जरा हम भी तो देखें कि उन लापरवाहियों से सीखने के बाद यहाँ पर किस तरीके का एक्शन होता है। हमारी नज़र कंपनी मालिक के घर पर भी है। हम लगातार, मैं जिस शहर में खड़ा हूँ ज्ञानेंद्र जी, ये संघु वरचत्रम शहर की मैं बात कर रहा था। यहाँ जो मेडिकल स्टोर्स हैं, जो हॉस्पिटल्स हैं, जो कुरियर सर्विसेज हैं, जो दिखाई भी दे रही होंगी, हर जगह मैं गया। चूँकि तमिल भाषा की समस्या थी और इंग्लिश भी अपनी दुरुस्त नहीं है, लेकिन उसके बाद भी हमने कोशिश की उनसे बातचीत हो। ऑन द रिकॉर्ड नहीं आए, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड उन्होंने बहुत सारी बातें बताई कि ये कंपनी हमको कोई भी प्रोडक्ट सप्लाई नहीं करती थी, कुरियर सर्विस को बंद माल जाता था और सीधा जो है मध्य प्रदेश सुख के दाता, सबका साथी, सुख का यह संदेश है, माँ की गोद पिता का चल, मेरा मध्य प्रदेश है। मध्य प्रदेश पे डंप कर दी जाती थी ज्ञानेंद्र जी, और हम भी तो देखें कि अब उसी मध्य प्रदेश की जब एसआईटी आ रही है तो किस तरीके के कदम उठाती है। हम डटे हुए हैं, बने हुए हैं, कंपनी के बिल्कुल पास में चौराहे में खड़े हुए हैं। लगातार हमने कुछ केमिकल्स भी अभी दिखाए जो आपने रिपोर्ट में दिखाए, हमने उनको ढूंढा, खंगाला। उस ताले के पीछे बहुत सारे, उस गेट के पीछे सबूत है, तो देखना होगा कि कल घर में जाती है। एफआईआर हो गई है, एसपी ने कहा है, वहाँ के एसपी से भी संवाद हुआ कि बहुत सारे एफआईआर में बिंदु जोड़े जा सकते हैं, तमाम चीज़ें की जा सकती हैं। तो हमें इंतजार है कि उनके एक्शन का, कार्रवाई का। रास्ते में थे ऐसी जानकारी पता चली है। यहाँ का जो ड्रग डिपार्टमेंट है उसके जो है संपर्क किया जाएगा, उससे बातचीत की जाएगी और फिर एक स्ट्रेटजी के तहत सैंपल करेक्शन के साथ साथ तमाम चीज़ें होंगी। तमिलनाडु की बात की जाए, सो कॉज नोटिस लगा दिया है, 5 दिन की मोहलत दी है कि अगर डॉक्टर रंगराजन सामने नहीं आते हैं तो हम इस फैक्ट्री को सील कर देंगे, ऐसी चेतावनी दी गई है। देखना होगा कि मध्य प्रदेश जिसने एफआईआर दर्ज की है उसमें श्री सन फार्मास्यूटिकल का नाम स्पष्ट किया है, उसमें किसे जिम्मेदार बनाता है और एफआईआर में वो नाम कौन सा चस्पा किया जाता है, ये सब कुछ देखने वाली होगी बातें। क्योंकि अभी तक कॉपरेशन और समन्वय की बात की जाए तो तमिलनाडु और मध्य प्रदेश का समन्वय ठीक ठाक रहा है, तमाम चीज़ें जो हैं स्पष्ट रही हैं। तो अब जिन जिम्मेदारों को आपने कहा है कि ये जिम्मेदार हैं, उन जिम्मेदारों की जिम्मेदारी का कितना जो है बोझ लेकर ये आ रहे हैं और उस बोझ को जो है अच्छे से यहाँ पर निभाते हैं, ये देखने वाली बात है। देखिए, विस्तार से देखने के लिए इसीलिए आपको तैनात किया गया नितेश। आप देखते रहिएगा कि वो कार्रवाई किस तरह से हो रही है, क्योंकि मध्य प्रदेश के संवेदनशील मुख्यमंत्री ने तमिलनाडु के मुख्यमंत्री से बात भी की है इस पूरे मसले पर। ये अब 2 राज्यों का मामला हो गया। चलिए, बहुत शुक्रिया आपका, अपना ख्याल रखिए और एसआईटी की टीम कहाँ जा रही है इसकी भी पड़ताल करते रहिए। बहुत धन्यवाद।